Hello dear children, my name is Deepak Juneja and you are welcome at my YouTube channel English Kingdom. Today we are going to study the third and final part of the lesson, the anime. Two parts, as you know, we have already completed, and those videos also already have been uploaded on my YouTube channel. If you haven't gone through, I'm just going to put the links of those two videos in the description of this video. You can go through that particular link and can watch those videos also to have a better understanding of the lesson. So what is the story? Dr. Sadao and Hana. Dr. Sadao is a doctor, both are Japanese, and Dr. Sadao and Hana once find an American wounded man at the sea beach, which is just in front of their house. And they are in a confusion, they are in a dilemma what to do with that person, because he was an American, their enemy soldier, and it was clearly proved that he was a prisoner of war. If they tried to save him, it would definitely be a kind of traitor act towards the country. But if they did not save him, it definitely would be a cheating with their profession. So the doctor was in a kind of dilemma. At last he decided to give a word for humanity, and he brought that wounded American man to the home. Their servants also protested for that, and they even left the work. Yet despite of all these problems, he and his wife were very determined for the purpose, and they treated and took care of the American, and the American was completely now out of danger. In fact, he was quite healthy, he was again on his feet, and again the same dilemma was yet there. Now what to do? Whether to hand over that American to the army and military, and if they handed over him to the army and military, it is going to be very disastrous for that American, because those people would definitely kill him. But if they did not, then the police would arrest them. Meanwhile, Dr. Sadao finds an invitation, or finds a call from the side of the general, who is an old man, and he is very cruel. But nowadays he is very ill, and he needs Dr. Sadao badly. So Dr. Sadao goes there, and he shares that particular information of the American with the general. Now you can see the first line, what general is saying. Of course, the general said weakly, "I understand fully, but that is because I once took a degree in Princeton, so few Japanese have." So here we can find that Dr. Sadao has completely shared the information with general. Dr. Sadao ne general ke saath mein sari information ko share kar diya hai. Aur general ka kehna hai, "I understand fully, main puri tarah se samajhta hun, but that is because I once took a degree in Princeton, aur main tumhari bhavna ko as a doctor isliye samajhta hun kyunki maine bhi Princeton mein ek degree li hai. So few Japanese have, aur aise degrees Japanese ke paas mein bahut kam hai." Now what does Dr. Sadao say? "I care nothing for the man excellency, मुझे उस आदमी की बिल्कुल भी परवाह नहीं है," सदाओ ने कहा. "But having operated on him with such success," लेकिन वो कहता है कि मैंने इतने अच्छे ढंग से उसका ऑपरेशन किया है, अगर अब मैं आपको उसे आपके हैंड ओवर कर दूँ और फिर वो मारा जाए, तो डेफिनेटली इट वुड बी वेरी ट्रबलसम फॉर मी. "Yes, yes," general ने कहा, "it only makes me feel you more indispensable to me." ठीक है, तुमने उसको बहुत सफलता के साथ में बचाया है, लेकिन इसके कारण मेरे लिए तुम्हारी इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ गई. इंडिस्पेंसेबल कहते हैं कंपल्सरीनेस या अनिवार्यता. "Evidently you can save anyone." Evidently का मतलब होता है प्रत्यक्ष रूप से, मतलब स्पष्ट रूप से यू कैन सेव एनीथिंग, तुम किसी को भी बचा सकते हो. "यू आर सो स्किल्ड," तुम इतने स्किल्ड हो. "You say you think I can stand one more such attack as I have had today." आपने क्या कहा मुझे कि मैं एक ऐसा अटैक और सहन कर सकता हूँ जैसा मुझे आज आया. अटैक का मतलब यहाँ हार्ट अटैक से है. "Not more than one," सदाओ सेट. लेकिन सदाओ ने वॉर्न किया उसे कि एक से ज़्यादा अब अटैक आप सहन नहीं कर पाएंगे. "Then certainly I can allow nothing to happen to you." तब तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करने दूंगा, तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा, जनरल ने उसे कहा. एंग्जाइटी मीन्स केयर के साथ में, वरीडनेस के साथ में. हिज लॉन्ग पेल जापानीज फेस बिकेम एक्सप्रेशनलेस. उसके लंबे से कमजोर जापानीज फेस के ऊपर कोई एक्सप्रेशन नहीं था, विच मैंट दैट ही वॉज इन डीप थाट, जिसका मतलब यह था कि वो बहुत गंभीर विचार में था. "यू कैनॉट बी अरेस्टेड," तुम्हें हम गिरफ्तार नहीं कर सकते. अब गिरफ्तार क्यों नहीं कर सकते?
गिरफ्तार क्यों कर सकते हैं? गिरफ्तार करने का कारण है बिकॉज ही गेव पेट्रोनेज, ही गेव शेल्टर टू एन अमेरिकन. और क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज जनरल इज़ इन डायर नीड ऑफ हिम. जनरल को उसकी बहुत ज़रूरत है. क्लोजिंग इज आई. सपोज यू वर कंडेम्ड टू डेथ. कंडेम्ड टू डेथ मीन्स पुट टू डेथ. अगर मान लो कि तुम्हें डेथ की सज़ा दी गई, पनिश कर दिया गया, एंड द नेक्स्ट डे और अगले ही दिन मुझे आई हैड टू हैव माई ऑपरेशन, मुझे मेरा ऑपरेशन कराना पड़ा, तो देर आर अदर सर्जन्स एक्सेलेंसी सदाओ सजेस्टेड. दूसरे सर्जन भी तो हैं, एक्सेलेंसी सदाओ ने कहा. इट मीन्स टू से सदाओ वॉज कम्प्लीटली रेडी नाउ फॉर हिज पनिशमेंट. ही डिड नॉट केयर फॉर वट ही डिड. उसे उस चीज़ का कोई पछतावा नहीं है और वो पूरी तरह से तैयार है. इसलिए उसने दूसरे सर्जन्स का भी सुझाव दिया कि आप दूसरे सर्जन्स तो हैं ही हैं, तो आप चाहें तो मुझे गिरफ्तार कर सकते हैं. नन आई ट्रस्ट. मुझे किसी पर विश्वास नहीं, जनरल ने रिप्लाई किया. द बेस्ट वंस हैव बीन ट्रेंड बाई जर्मन्स. बेस्ट सर्जन्स तो हैं लेकिन उन्हें जर्मनी के लोगों ने ट्रेन किया है. एंड वुड कंसिडर द ऑपरेशन सक्सेसफुल इवन इफ आई डाइड. और अगर मैं मर भी गया तो भी वो ऑपरेशन को सक्सेसफुल मानेंगे. इट मीन्स टू से जर्मन लोगों में, उसका जनरल का कहने का मतलब है कि दे डू नॉट हैव ह्यूमैनिटी. उनमें इंसानियत नहीं होती है और उनमें किसी भी प्रकार का उसके प्रति सॉफ्ट कॉर्नर नहीं होगा और वो उसको मार भी सकते हैं. आई डू नॉट केयर फॉर देयर पॉइंट ऑफ व्यू. मुझे उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कोई मतलब नहीं है. इट सीम्स ए पिटी दैट वी कैनॉट बेटर कम्बाइन द जर्मन रूथलेसनेस विद द अमेरिकन सेंटीमेंटलिटी. उसने उसका कहने का मतलब ये है कि हम जर्मन रूथलेसनेस को, जर्मन निर्दयता को अमेरिकन सेंटीमेंटलिटी के साथ में कम्बाइन नहीं कर सकते. जर्मन रूथलेसनेस, दिस इज हियर द सिंबल ऑफ जर्मन डॉक्टर्स, जर्मन सर्जन्स. Those surgeons who have been trained by German, German people. And American sentimentality, here this American sentimentality is being used for Dr. Sadao because he is having a kind of sentiments towards American. Then you could turn your prisoner over to execution. Agar tumme in dono cheezon ka combination hota, German ruthlessness ka aur American sentimentality ka, यानी अमेरिकन सेंटिमेंटलिटी तो तुम में है पहले से, लेकिन अगर तुम जर्मन लोगों की तरह रूथलेस होते, निर्दयी होते, तो तुम तुम्हारे प्रिजनर को जरूर एग्जीक्यूशन यानी मार देते. एंड आई येट आई कुड बी श्योर, और फिर भी मुझे विश्वास होता, यू वुड नॉट मर्डर मी वाइल आई वॉज अनकॉन्शियस, कि तुम मेरा मर्डर नहीं करोगे जब मैं अनकॉन्शियस होता. यानी उसका डॉक्टर की तरफ इशारा कर रहा है कि तुम में वो जर्मन रूथलेसनेस नहीं है, वो जर्मन निर्दयता नहीं है, तुम एक अच्छे आदमी हो, मुझे तुम में पूरा विश्वास है. अगर तुम में वो जर्मन रूथलेसनेस भी होती तो भी मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मेरा मर्डर नहीं करते. जनरल लाफ्ड. इतना मतलब इन दिस वे ही इज़ ट्राइंग टू से, उसको ये कहने की कोशिश कर रहा है कि मुझे तुम पर बहुत विश्वास है. ही हैड एन अनयूजुअल सेंस ऑफ ह्यूमर एज ए जापानीज. कुड यू नॉट कम्बाइन दीज टू फॉरेन एलिमेंट्स, ही आस्क्ड. उसने ऐसे मजाक करने के लिए उससे पूछा कि क्या एक जापानीज के रूप में तुम इन दोनों चीज़ों का एलिमेंट्स अपने आप में नहीं ला सकते क्या? जर्मन रूथलेसनेस भी ले आओ और अमेरिकन सेंटिमेंटलिटी तुम में है ही है. Sadao smiled. I am not quite sure, he said, but for your sake I would be willing to try, excellency. The general shook his head. General ne apna sir hilaya. I had rather not be the test case, he said. He felt suddenly weak and overwhelmed with the cares of his life as an official in times such as there's been repeated victory brought great responsibilities all over the South Pacific. उसी समय जनरल जब इन बातों के बारे में बात कर रहा था, वो अचानक से थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गया और थोड़ा सा इमोशनल हो गया. अपनी ज़िंदगी के अंदर उसने जो ड्यूटीज़ की थी एज एन ऑफिशियल, एक ऑफिशियल के रूप में, जब वैन रिपीटेड विक्ट्रीज़, जब बार बार जो उसकी विजय हो रही थी उसके कारण ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर आ रही थी साउथ पैसिफिक एरिया में. इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट दैट दिस मैन शुड हैव वॉश्ड अप ऑन योर डोर स्टेप, ही सेड इरिटेबली. ये बहुत दुर्भाग्यशाली है कि ये आदमी तुम्हारे डोर स्टेप पर आया. यानी उसका कहने का मतलब यह है कि अगर ये आदमी किसी और के डोर पे आया होता तो ज़रूर मारा जाता, लेकिन तुम्हारे डोर पे आया, तुम्हारे दरवाजे पे आया तो बच गया. लेकिन हमारी अपने देश के प्रति भी कोई जिम्मेदारी है. इसका मतलब ही इज़ नाउ रेडी फॉर टेकिंग अ ग्रेट डिसीजन, अ बिग डिसीजन. आई फील इट्स सो माई सेल्फ, सदाओ सेड जेंटली. सदाओ को भी लगा कि हाँ, ये मेरे गलत दरवाजे पर आ गया, मैंने इसे बचा लिया. इट वुड बी बेस्ट इफ़ ही कुड बी क्वाइटली किल्ड. जनरल हैड टेकन द डिसीजन. जनरल ने डिसीजन ले लिया था. अच्छा ये होगा कि हम इसे चुपचाप मार दें. नॉट बाय यू, तुम मत मारो, बट बाय समवन, बल्कि कोई ऐसा मारे हु डज नॉट नो हिम, जो उसे नहीं जानता हो. आई हैव माई ओन प्राइवेट असेसिंस. असेसिंस कहते हैं किराए के हत्यारे. असेसिंस, मेरे पास में मेरे खुद के प्राइवेट असेसिंस हैं. सपोज आई सेंड टू ऑफ देम. मान लो कि मैं उनमें से दो को तुम्हारे घर पर भेजता हूँ टुनाइट, आज रात या फिर किसी भी और रात.
यू नीड नो नथिंग अबाउट इट, तुम्हें इसके बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं होगी. इट इज़ नाउ वार्म, अभी गर्मी है. वट वुड बी मोर नेचुरल दैन दैट यू शुड लीव द आउटर पार्टीशन ऑफ द वाइट मैंस रूम ओपन टू द गार्डन वाइल ही स्लीप्स. इसमें क्या नेचुरल चीज़ लगेगी कि गर्मी का समय है, तुम्हारे वाइट मैन का जो कमरा है उसके आउटर पार्टीशन को खुला छोड़ देना जब वो सो रहा हो गार्डन की तरफ का, और वहाँ से लोग एंटर कर जाएंगे, उसे मार देंगे. सर्टेनली इट वुड बी वेरी नेचुरल, ये बहुत नेचुरल लगेगा. सदाओ भी इस पर सहमत हो गया. मीन्स हियर सदाओ वांट्स टू गेट रिड ऑफ दैट अमेरिकन. सदाओ अब यहाँ पर अमेरिकन से पूरी तरह से छुटकारा पाने को तैयार है, और उसे बिकॉज ही हैज़ शेयर्ड द थिंग्स विद जनरल, तो उसे जनरल की बात तो माननी ही पड़ेगी. इनफैक्ट इट इज़ सो लेफ्ट ओपन एवरी नाइट. तो उसने कहा कि ये तो उसका दरवाज़ा जो होता है वो हमेशा हर रात खुला रहता है, इसलिए कोई दिक्कत भी नहीं आएगी. गुड, जनरल सेड यावनिंग. यावनिंग मीन्स उबासी लेते हुए. तो ये उबासी लेने का सिंबल ये है कि ज़्यादा वो उस चीज़ की परवाह नहीं कर रहा है, एंड ही इज़ जैसे कहते हैं कि बहुत कैजुअल तरीके से बोल रहा है कि ये तो कोई छोटी मोटी बात है. दे आर वेरी कैपेबल असेसिंस, वे तो बहुत ही कैपेबल असेसिंस हैं. दे कैन डू एनीथिंग, दे मेक नो नॉइस, कोई आवाज़ नहीं करेंगे. दे नो द ट्रिक ऑफ इनवर्ड ब्लीडिंग, और उन्हें जो है इनवर्ड ब्लीडिंग का मत शरीर के अंदर ब्लीडिंग का तरीका भी पता है. वो वहाँ अटैक करेंगे जिससे इनवर्ड ब्लीडिंग शुरू हो जाएगी और वो मर जाएगा. इफ़ यू लाइक आई कैन इवन हैव दैम रिमूव द बॉडी, और अगर आप पसंद करें, अगर आप चाहें, तो यहाँ तक कि वो बॉडी को भी डिस्पोज कर देंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा. सदाओ कंसीडर, सदाओ ने सोचा दैट परहैप्स वुड बी बेस्ट, ये तो बहुत अच्छी बात है. एक्सेलेंसी ही एग्रीड, थिंकिंग ऑफ हाना, हाना के बारे में सोचकर वो बिल्कुल एग्री हो गया. बिकॉज ही थॉट कि अगर अगले दिन डेड बॉडी इज़ देयर इन द होम तो हाना वुड बी एप्रीहेंसिव अबाउट दैट. हाना उसके बारे में थोड़ी चिंता करेगी, इसलिए उसने कहा कि तो बहुत दिस इज़ वेरी गुड थिंग कि वो बॉडी को डिस्पोज भी कर देंगे. ही लेफ्ट द जनरल्स प्रेजेंस देन एंड वेंट होम. उसने जनरल की प्रेजेंस से निजाम का घर छोड़ दिया और वहाँ से चला गया, थिंकिंग ओवर द प्लान. इन दिस वे द होल थिंग वुड बी टेकन आउट ऑफ हिज हैंड्स, एंड ही वॉज वेरी हैप्पी कि सारी चीज़ें उसके हाथ में नहीं है, अब जो भी है जनरल के हाथ में है. ही वुड टेल हाना नथिंग, वो हाना को कुछ नहीं बताएगा. सिंस शी वुड बी टिमिड एट द आइडिया ऑफ असेसेंस इन द हाउस. टिमिड कहते हैं फियरफुल, क्योंकि वो डर जाएगी कि घर के अंदर असेसेंस आएंगे. एंड येट सर्टेनली सच पर्सनस वर एसेंशियल इन एन एब्सोल्यूट स्टेट सच एज जापान वॉज. एंड ही वॉज थिंकिंग अबाउट दोज असेसेंस, कि ऐसे असेसेंस यानी हत्यारे या जो किराए पे काम करते हैं, ऐसे लोग होने ही चाहिए जापान के अंदर. हाउ एल्स कुड रूलर्स डील विद दोज हु अपोज देम, वरना जो शासक हैं, दोज हु आर रूलिंग द स्टेट, जो कंट्री पर शासन कर रहे हैं, वो उन लोगों के साथ कैसे निपटेंगे जो उनका विरोध करते हैं. ही रिफ्यूज़ टू अलाउ एनीथिंग बट रीज़न टू बी द एटमोसफेयर ऑफ हिज माइंड एज ही वेंट इन टू द रूम वेयर द अमेरिकन वॉज इन बैड. अब वो अपने दिमाग में कोई दूसरा विचार नहीं आने दे रहा था, और वो वहाँ पर गया जहाँ पर अमेरिकन था. बट एज ही ओपन द डोर टू ही सरप्राइज ही फाउंड द यंग मैन आउट ऑफ बैड एंड प्रिपेयरिंग टू गो इन टू द गार्डन. बट वैन ही ओपन द डोर ही फाउंड दैट अमेरिकन वॉज वेरी वेल ओके, ही वॉज आउट ऑफ बैड, ही वॉज ऑन हिज फीट एंड ही वॉज प्रिपेयरिंग टू गो इन टू द गार्डन. वट इज़ दिस, ही एक्सक्लेम्ड, हु गेव यू परमिशन टू लीव योर रूम? आई एम नॉट यूज टू वेटिंग फॉर परमिशन. यूज टू मीन्स हैबिचुअल, यानी मुझे परमिशन के इंतजार करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मुझे इसकी आदत नहीं है. टॉम सेड गैली, गैली मीन्स हैप्पीली. कॉश, आई फील प्रिटी गुड अगेन, बट विल द मसल्स ऑन दिस साइड ऑलवेज फील स्टिफ? मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन ये साइड, जिस साइड में मेरा ऑपरेशन हुआ है, इसमें जो ये मसल्स है, क्या हमेशा ये खिंची खिंची सी महसूस होंगी? स्टिफ, स्टिफ का मतलब होता है टाइट, अकड़ी अकड़ी सी, खिंची खिंची सी महसूस होंगी. इज इट सो? Are you feeling like that? Sadao inquired, surprised. He forgot all else. Now I thought I had provided against that. He murmured. He lifted the edge of the man's shirt and gazed at the healing scar. Massage may do it, he said, if exercise does not. Then Dr. Sadao ne uski shirt ka jo hissa uthaya jahan operation hua tha aur usko ghav ko acche se dekha, and he said massage will be healing this particular problem. कि मसाज अगर आप यहाँ पर करेंगे तो आपकी बॉडी यहाँ से सही हो जाएगी, एक्सरसाइज से हो सकता है फ़ायदा ना हो. इट वॉन्ट बॉदर मी मच, मुझे ज़्यादा परेशान नहीं करेगी ये, द यंग मैन सेड. हिज यंग फेस वॉज गाउंट अंडर द स्टबली ब्लॉन्ड बियर्ड. उसका जो यंग फेस था वो गाउंट था, गाउंट था मतलब वीक था, अंडर द स्टबली ब्लॉन्ड बियर्ड. ब्लॉन्ड बियर्ड मीन्स ब्यूटिफुल बियर्ड, स्टबली, स्टबली मीन्स फुल ऑफ श्रब्स. से डॉक्टर, आई हैव गॉट समथिंग आई वॉन्ट टू से टू यू. If I had not met a Jap like you, well, I wouldn't be alive today, I know that.
डॉक्टर मुझे आपसे एक बात करनी है कि अगर मैं आपकी जैसे किसी जापानीज से नहीं मिला होता तो अब मैं जिंदा नहीं रहता। जैप रेफर्स टू जापानीज। सदाओ बोड बट ही कुड नॉट स्पीक। बोड मीन्स उसने उसका थैंक यू बोला कि उसने उसको कॉम्प्लीमेंट दिया। श्योर आई नो दैट, टॉम वेंट ऑन वार्मली। हिज बिग थिन हैंड्स ग्रिपिंग ए चेयर वर वाइट एट द नकल्स। आई गेस इफ ऑल द जैप्स वर लाइक यू देर वुडेंट हैव बीन अ वॉर। टॉम ने उसे कहा कि मैं जानता हूँ उसके बिग जो थिन पतले पतले हाथ थे वो चेयर को पकड़ रहे थे और वो वाइट थे नकल्स में, इसका मतलब उसका ब्लड सर्कुलेशन अभी भी प्रॉपर नहीं था। आई गेस इफ ऑल द जैप्स वर लाइक यू, मुझे लगता है कि सारे जापानीज अगर तुम्हारी तरह हो जाएं तो वॉर करने की नौबत ही ना आए। परहैप्स सदाओ सेड विद डिफ़िकल्टी, एंड नाउ आई थिंक यू हैड बेटर गो बैक टू बैड। मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें बिस्तर पर वापस जाकर सो जाना चाहिए। ही हेल्प द बॉय बैक इन टू बैड एंड देन बोथ गुड नाइट ही सेड। सदाओ स्लेप्ट बैडली दैट नाइट। उस रात सदाओ को नींद नहीं आई क्योंकि ही वॉज वेटिंग फॉर द असेसेंस, क्योंकि वो असेसेंस का इंतजार कर रहा था। उसे लगा था कि जनरल तो भेजेगा ही भेजेगा किसी न किसी को। टाइम एंड टाइम अगेन ही वॉक, बार बार वो जगा, थिंकिंग ही हर्ड द रसलिंग ऑफ फुट स्टेप्स। उसे ऐसा लगा जैसे उसने पैरों के चलने की आवाज़ सुनी। रसलिंग कहते हैं सरसराहट की आवाज़। रसलिंग ट्रीज़ की भी होती है, जब पेड़ हिलते हैं उस समय भी रसलिंग की आवाज़ आती है। जब आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो न्यूज़पेपर जब पलटते हैं उस समय भी रसलिंग की आवाज़ आती है। फुट स्टेप्स की आवाज़ भी रसलिंग की आवाज़ होती है, लेकिन फुट स्टेप्स की आवाज़ रसलिंग तब होती है जब जो फर्श होता है, आंगन होता है, उसके ऊपर पेड़ पत्ते बिखरे हुए हों, तब वहाँ से रसलिंग की। जो सूखे पत्ते होते हैं, सूखे पत्तों के ऊपर जब हम पैर रखते हैं तब वो रसलिंग की वॉइस बन जाती है, अदरवाइज फुट स्टेप्स की रसलिंग नहीं होती है। द साउंड ऑफ ए ट्विग ब्रोकन, किसी ट्विग कहते हैं ब्रांच ऑफ ए ट्री, स्मॉल ब्रांच ऑफ ए ट्री, जैसे उसे लगा कोई छोटी सी ब्रांच टूटी। स्टोन डिस्प्लेस्ड इन द गार्डन, या कोई पत्थर अपनी जगह से हिला। अ नॉइस सच एज मैन माइट मेक हु कैरीड ए बर्डन, ऐसी नॉइस भी उसे आती रही जैसे कुछ आदमी आए हैं जो अपने ऊपर एक मतलब कुछ लाद कर ले जा रहे हैं। द नेक्स्ट मॉर्निंग ही मेड द एक्सक्यूज़ टू गो फर्स्ट इनटू द गेस्ट रूम। अगली सुबह वो सबसे पहले गेस्ट रूम में गया देखने के लिए कि अमेरिकन वहाँ पे है या नहीं है। इफ़ द अमेरिकन वर गॉन ही देन कुड सिंपली टेल हाना दैट सो द जनरल हैड डायरेक्टेड। इफ द अमेरिकन वॉज नॉट देयर देन ही सिंपली वुड गो टू हाना एंड टेल हर एवरीथिंग। उसे लगा कि अगर अमेरिकन वहाँ नहीं है तो वो जाएगा और हाना को सब कुछ बता देगा। बट वेन ही ओपन द डोर, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोला, ही सा एट वंस, उसने उसी समय देखा दैट देयर ऑन द पिलो वॉज द शैगी ब्लॉन्ड हैड, कि उस पिलो के ऊपर वही शैगी ब्लॉन्ड हैड था। ही कुड हियर द पीसफुल ब्रीदिंग ऑफ स्लीप, उसे उसके सोने की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। एंड ही क्लोज द डोर अगेन क्वाइटली, और उसने शांति से दरवाज़ा बंद कर दिया। ही इज स्लीप, वो सोया हुआ है। उसने हाना से कहा ही इज ऑलमोस्ट वेल टू स्लीप लाइक दैट, व्हाट शैल वी डू विद हिम, हाना विस्पर्ड हर ओल्ड रिफ्रेन। लेकिन हाना ने तो वही क्वेश्चन पूछ लिया, क्या करेंगे अब हम इसका। सदाओ शुक हिज हेड, सदाओ ने अपना सिर हिलाया। आई मस्ट डिसाइड इन ए डे ऑर टू, मुझे एक या दो दिन में डिसाइड करना पड़ेगा। बट सर्टेनली ही थॉट द सेकेंड नाइट मस्ट बी द नाइट, अगले दिन उसने सोचा कि ये नाइट तो आज वो रात होने ही वाली है जब असेसिंस उसका मर्डर कर देंगे। देयर रोज अ विंड दैट नाइट, उस रात हवा बहुत तेज हो गई। एंड ही लिसन टू द साउंड्स ऑफ बेंडिंग बाउज एंड विस्लिंग पार्टीशंस, और उसे बेंडिंग बाउज का मतलब झुकी हुई टहनियों की आवाज़ें आ रही थी। विस्लिंग पार्टीशंस में से जब आवाज़ निकलती है, हवा की आवाज़, हवा निकलती तो विस्लिंग साउंड क्रिएट करती है। हाना वॉक टू, हाना भी उस रात सो नहीं पाई। तो दोनों के पास में अलग अलग रीज़न थे, बोथ हैड डिफरेंट रीज़न नॉट टू स्लीप। डॉक्टर सदाओ कुड नॉट स्लीप बिकॉज ही वॉज वेटिंग फॉर द असेसेंस, ही हैड ए काइंड ऑफ फियर कि आज हो सकता है वो रात हो जाए, फियर एंड एक्साइटमेंट वॉज देयर। बट हाना कुड नॉट स्लीप, हाना इसलिए नहीं सो पाई क्योंकि हवा बहुत तेज चल रही थी। ऑट वी नॉट टू गो एंड क्लोज द सिक मैनस पार्टीशन, शी आस्क्ड, क्या हमें नहीं जाना चाहिए और उस सिक मैन का पार्टीशन दरवाज़ा बंद कर दें, उसने पूछा। नो सदाओ सेड, ही इज एबल नाउ टू डू इट फॉर हिमसेल्फ, वो खुद कर लेगा। बट द नेक्स्ट मॉर्निंग द अमेरिकन वॉज स्टिल देयर, लेकिन अगली मॉर्निंग अमेरिकन फिर भी वहीं था। तो अगर वो पार्टीशन को बंद कर देता तो द असेसिंस कुड नॉट हैव मर्डर्ड हिम, असेसिंस उसका मर्डर नहीं कर पाते। देन द थर्ड नाइट ऑफ कोर्स मस्ट बी द नाइट, उसने सोचा थर्ड नाइट तो होनी ही चाहिए। द विंड चेंज टू क्वाइट रेन, और विंड चलने के कारण रेन भी आ गई। एंड गार्डन वॉज फुल ऑफ द साउंड ऑफ ड्रिपिंग ईव्स एंड रनिंग स्प्रिंग्स, और पानी जो बहते पानी की आवाज़, टपकते पानी की आवाज़ चारों तरफ से सुनाई देने लगी। सदाओ स्लेप्ट अ लिटिल बेटर, सदाओ थोड़ा अच्छे से सो गया उस रात। बट ही वॉक एट द साउंड ऑफ ए क्रैश एंड लीप्ड टू हिज फीट,
अचानक से उसे क्रैशिंग साउंड सुनाई दी और वो अपने पैरों पर उछल कर बाहर आया। व्हाट वॉज दैट, हाना क्राइड। क्या था वो, हाना चिल्लाई। द बेबी वॉक एट हर वॉइस, बेबी भी उसकी आवाज़ पर, हाना की आवाज़ पर जग गया। एंड बिगेन टू क्राई, आई मस्ट गो एंड सी, मुझे देखना चाहिए। बट ही हेल्ड हर, लेकिन उसने उसे पकड़ लिया। एंड वुड नॉट लेट हर मूव, और उसे जाने नहीं दिया हाना को। सदाओ, शी क्राइड, व्हाट इज़ द मैटर विद यू, सदाओ क्या बात है। डोंट गो, ही मटर्ड, डोंट गो। इस टेरर इन्फेक्टेड हर, मतलब उसके डर ने उसको भी डरा दिया। किसके डर ने, डॉक्टर सदाओस टेरर इन्फेक्टेड हर। एंड शी स्टूड ब्रेथलेस, और वो बिल्कुल ब्रेथलेस वहीं पर खड़ी रही, वेटिंग। देर वॉज ओनली साइलेंस, बिल्कुल साइलेंस था। टुगेदर दे क्रैप्ट बैक इन टू द बेड, द बेबी बिटवीन देम। दोनों चुपचाप सो गए और बच्चा उनके बीच में था। इट मीन्स टू से नाउ डॉक्टर सदाओ वॉज क्वाइट श्योर कि असेसिंस हैड कम एंड दे हैड मर्डर्ड दैट अमेरिकन एंड दे हैड टेकन हिज बॉडी। येट वैन ही ओपन द डोर ऑफ द गेस्ट रूम इन द मॉर्निंग, लेकिन जब गेस्ट रूम का दरवाजा उसने अगली सुबह खोला, देर वॉज द यंग मैन तो वहीं था। ही वॉज वेरी गे, गे का मतलब यहाँ पर है फुल ऑफ हैप्पीनेस, वो खुशी से मारे बहुत खुश था। एंड हैड ऑलरेडी वॉश्ड एंड वॉज नाउ ऑन हिज फीट, नहा चुका था और अपने पैरों पर खड़ा था। ही हैड आस्क्ड फॉर ए रेजर यस्टरडे, उसने बीते दिन रेजर की डिमांड की थी। एंड शे हैड शेव्ड हिमसेल्फ, और शेविंग की थी। एंड टुडे देर वॉज ए फेंट कलर इन हिज चीक्स, और आज उसके गालों में थोड़ा थोड़ा कलर भी दिखाई दे रहा था। तो दिस कलर वॉज द सिम्बल, दिस कलर वॉज ए रेडिश कलर, एंड दिस कलर वॉज द सिम्बल दैट हिज बॉडी हैड मेड इनफ ब्लड एंड ही वॉज बींग वेरी हेल्दी। आई एम वेल, ही सेड जॉयसली। सदाओ ड्रू हिज किमोनो अराउंड हिज वियरी बॉडी, वियरी मीन्स टायर्ड बॉडी, किमोनो गाउन। ही डिसाइडेड सडनली गो थ्रू अनदर नाइट, वो पहले डिसाइड नहीं कर रहा था, फिर उसने डिसाइड किया कि चलो एक रात और इंतजार करते हैं। इट वॉज नॉट दैट ही केयर्ड फॉर दिस यंग मैंस लाइफ, वो उस यंग मैन की लाइफ की परवाह नहीं कर रहा था। नो, सिंपली इट वॉज नॉट वर्थ द स्ट्रेन, उसके लिए उसकी लाइफ का कोई महत्व नहीं था। यू आर वेल, सदाओ अग्रीड। He lowered his voice. You are so well that I think if I put my boat on the shore tonight with food and extra clothing, it you might be able to row to that little island not far from the coast. Okay, he had taken another decision. He did not want to wait for another night. वो अगली रात का इंतजार शायद नहीं करना चाह रहा था, इसीलिए उसने अपनी उस वॉइस के अंदर उसे अपना अगला प्लान बता दिया। In this way, he was going to get rid of that American. तुम इतने स्वस्थ हो चुके हो that I think if I put my boat on the shore tonight, shore कहते हैं coast को, sea coast, कि अगर मैं आज समुद्र के तट पर तुम्हारे लिए boat का इंतजाम कर दूँ food के साथ में, extra clothing के साथ में, you might be able to row to that little island. तुम यहाँ से उस छोटे से island पर जा सकते हो जो हमारी सीमाओं से बाहर होगा, लेकिन इस कोस्ट से ज़्यादा दूर नहीं है। इट इज़ सो नियर द कोस्ट, ये कोस्ट के इतना पास है दैट इट हैज़ नॉट बीन वर्थ फोर्टिफाइंग, कि ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट तुम्हारे लिए नहीं रहेगा। फोर्टिफाइंग मीन्स फुल ऑफ टेरर नहीं रहेगा। नोबडी लिव्स ऑन इट, कोई भी उस पर नहीं रहता, बिकॉज इन स्टॉर्म इट इज़ सबमर्ज्ड। सबमर्ज्ड कहते हैं ड्राउंड, क्योंकि जब स्टॉर्म आता है तब ये डूब जाता है। बट दिस इज़ नॉट द सीज़न ऑफ स्टॉर्म, इस स्टॉर्म का सीज़न नहीं है। यू कुड लिव देयर अनटिल यू सा ए कोरियन फिशिंग बोट पास बाय, तुम वहाँ रह सकते हो जब तक कि तुम किसी कोरियन फिशिंग बोट को ना देखो। दे पास क्वाइट नियर द आइलैंड, वो आइलैंड के पास में से निकलते हैं, बिकॉज द वाटर इज़ मैनी फैदम्स डीप देयर। फैदम्स कहते हैं सी की जो गहराई होती है, समुद्र की जो डेप्थ, उसको नापने की यूनिट्स है। तो वाटर वहाँ पर बहुत गहरा है। द यंग मैन स्टेयर्ड एट हिम, उस पर यंग मैन ने उसे थोड़ा घूर कर देखा। स्लोली कॉम्प्रीहेंडिंग, कॉम्प्रीहेंडिंग मीन्स अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग। डू आई हैव टू, उसने पूछा, क्या मुझे जाना पड़ेगा यहाँ से। ही आस्क्ड, आई थिंक सो, मुझे ऐसा ही लगता है। सदाओ सेड जेंटली, सदाओ ने उसे कहा, यू अंडरस्टैंड इट इज़ नॉट हिडन दैट यू आर हियर, यानी तुम्हें समझना चाहिए कि तुम ये छुपा हुआ नहीं है किसी से कि तुम यहाँ पर हो। द यंग मैन नॉडेड इन परफेक्ट कॉम्प्रीहेंशन, परफेक्ट कॉम्प्रीहेंशन कहते हैं अंडरस्टैंडिंग। यंग मैन ने पूरी तरह से अंडरस्टैंडिंग में अपना सिर हिलाया। ओके, ही सेड सिंपली। सदाओ डिड नॉट सी हिम अगेन अनटिल इवनिंग, सदाओ उसे शाम तक नहीं मिला। एज सून एज इट वॉज डार्क, जैसे ही अंधेरा हुआ, ही हैड ड्रैग्ड द स्टाउट बोट, स्टाउट बोट मीन्स बिग बोट, और वो बड़ी सी बोट को ले आया शोर के पास में। एंड इट ही पुट फूड, उसमें खाना रखा, बॉटल्ड वाटर रखा, दैट ही हैड ब्रॉट सीक्रेटली ड्यूरिंग द डे।
जो वो दिन के समय चुपचाप से ले आया था, एज वेल एज टू क्विल्ट्स, दो बेडशीट रखी, ही हैड ब्रॉट एट ए पान शॉप. द बोट ही ट्राइड टू अ पोस्ट टाइड टू ए पोस्ट इन द वाटर. बोट को उसने पानी में बांध दिया था, फॉर द टाइड वॉज हाई, क्योंकि जो टाइड जो थी, लहर जो वेव्स थी, वो वेव्स हाई थी. देर वॉज नो मून, मून नहीं था, एंड ही वर्कड विदाउट ए फ्लैश लाइट, और उसने पूरा फ्लैश लाइट के बिना काम किया ताकि किसी को नज़र ना आए. वैन ही केम टू द हाउस, जब वो घर में आया, ही एंटर्ड एज दो ही वर जस्ट बैक फ्रॉम हिज वर्क, वो ऐसे आया जैसे अभी अभी अपने काम से आया. एंड सो हाना न्यू नथिंग, इसलिए हाना को कुछ पता नहीं था. यूमी वॉज हियर टूडे, यूमी आज यहाँ आई थी. शी सैड एज शी सर्वड हिज सपर, दो शी वॉज सो मॉडर्न, स्टिल शी डिड नॉट ईट विद हिम. यूमी क्राइड ओवर द बेबी, शी वेंट ऑन विद अ साय, शी मिसेज हिम सो. दो शी वॉज सो मॉडर्न, स्टिल शी डिड नॉट ईट विद हिम. सो मॉडर्न का मतलब होता है कि उसकी जो पुरानी जो चीज़ें थी, यानी पुराने जो उसके थॉट्स थे, वो अब गायब हो चुके थे. उसे कोई शिकायत नहीं थी, फिर भी उसने वहाँ पर खाना नहीं खाया. द सर्वेंट्स विल कम बैक एज सुन एज द फॉरेनर इज़ गॉन, सो दाओ सेड. सर्वेंट्स वापस आ जाएंगे, जैसे ही ये फॉरेनर चला जाएगा, ये अमेरिकन चला जाएगा, वापस आ जाएंगे. ही वेंट इन टू द गेस्ट रूम दैट नाइट बिफोर ही वेंट टू बेड हिमसेल्फ, एंड चेक्ड केयरफुली द अमेरिकन टेम्परेचर, द स्टेट ऑफ द वाउंड एंड इज हार्ट एंड पल्स. द पल्स वॉज इरेगुलर, बट दैट वॉज परहैप्स बिकॉज ऑफ एक्साइटमेंट. गेस्ट रूम में गया उस रात को, उसके सब चीज़ों को चेक किया, उसका टेम्परेचर चेक किया, घाव की स्थिति को चेक किया, हार्ट और पल्स रेट को चेक किया. पल्स रेट इरेगुलर थी क्योंकि एक्साइटमेंट था, उसे फियर था इस कारण. यंग मैन्स पेल लिप्स वर प्रेस्ड टुगेदर, हिज आइज बर्न्ड. यंग मैन की जो आँखें थी, पेल कमज़ोर लिप्स थे, पेल जो लिप्स थे वो आपस में एक दृश्य से प्रेस थे, दबे हुए थे, और उसकी आँखें बर्न, उसकी आँखें लाल थी. ओनली द स्कार्स ऑन हिज नेक वर रेड, जो उसकी गर्दन पर स्कार्स थे वो भी रेड थे. आई रियलाइज यू आर सेविंग माई लाइफ अगेन, ही टोल्ड सदाओ. मुझे लगता है कि तुम मेरी वापस ज़िंदगी बचाने की कोशिश कर रहे हो, सदाओ ने, उसने सदाओ को कहा. नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं, सदाओ ने कहा. इट इज़ ओनली इनकन्वीनियंट टू हैव यू हियर एनी लॉन्गर, यहाँ पर तुम्हें रखना, यहाँ पर और ज़्यादा रखना तुम्हें बहुत इनकन्वीनियंट होगा. ही हैड हेजिटेटेड अ गुड डील अबाउट गिविंग द मैन ए फ्लैश लाइट, बट ही हैड डिसाइडेड टू गिव इट टू हिम आफ्टर ऑल. उसको पहले तो हेजिटेशन हुआ कि उस मैन को फ्लैश लाइट ना दे, क्योंकि फ्लैश लाइट देते ही ही वुड कम इन द आइज ऑफ मिलिट्री और आर्मी, और अगर उसे फ्लैश लाइट दिया यानी टॉर्च दी तो वो दूसरों की नज़र में आ जाएगा. बट ही हैड डिसाइडेड टू गिव इट टू हिम आफ्टर ऑल, लेकिन फिर भी उसने उसको ये देने का निश्चय कर लिया. इट वॉज अ स्मॉल वन, छोटी सी थी, हिज ऑन, उसकी खुद की, विच ही यूज्ड एट नाइट व्हेन ही वॉज कॉल्ड, जब रात में उसे बुलाया जाता तब वो रात में उसको लेकर जाया करता है. इफ़ योर फूड रनस आउट, रन आउट मीन्स फिनिशेस, अगर आपका खाना ख़त्म हो जाए, बिफोर यू कैच ए बोट, बोट पकड़ने से पहले, बोट कौन सी, जो वो कोरियन बोट है, तो ही सेट सिग्नल मी टू फ्लैशेज एट द सेम इंस्टेंट, मुझे लगा था एक ही बार में दो बार फ्लैश देना, यानी दो बार टॉर्च का फ्लैश मारना. इंस्टेंट द सन ड्रॉप्स ओवर द होराइजन, जब सूर्यास्त हो जाए. डू नॉट सिग्नल इन डार्कनेस, डार्कनेस में सिग्नल मत देना, फॉर इट विल बी सीन, यानी जब सूर्यास्त हो जाए तभी देना, डार्कनेस में दोगे तो देख लिया जाएगा इसको. इफ़ यू आर ऑल राइट बट स्टिल देयर, अगर तुम बिल्कुल सही हो लेकिन फिर भी वहाँ हो, तो मुझे एक बार सिग्नल करना. ये हर दिन का उसका काम था. You will find fresh fish easy to catch, but you must eat them raw. A fire would be seen. तुम्हें वहाँ खाने के लिए फ्रेश मछलियाँ मिल जाएंगी, लेकिन तुम्हें उन्हें कच्चा ही खाना पड़ेगा, क्योंकि अगर तुम पकाने के लिए आग जलाओगे तो आग वहाँ से दिख सकती है. ओके, द यंग मैन ब्रीथ्ड, ठीक है, यंग मैन ने लंबी सांस ली. ही वॉज ड्रेस्ड नाउ इन द जापानीज क्लोथ्स, अब उसने जापानीज कपड़े पहन लिए थे, विच सदाओ हैड गिवन हिम, जो सदाओ ने उसे दिए थे. एंड एट लास्ट मोमेंट सदाओ रैप्ड ए ब्लैक क्लोथ अबाउट हिज ब्लॉन्ड हेड, और सदाओ ने एक काले रंग का कपड़ा उसके ब्लॉन्ड हेड के चारों तरफ बांध दिया था. नाउ सदाओ सेड, द यंग अमेरिकन विदाउट ए वर्ड शूक सदाओज हैंड वार्मली, उस यंग अमेरिकन ने सदाओ के हाथ को बड़े अच्छे ढंग से बिना किसी कोई शब्द बोले उसको हिलाया. मीन्स ही वॉज एक्सप्रेसिंग हिज ग्रेटिट्यूड टू हिम, ही वॉज एक्सप्रेसिंग हिज थैंकफुलनेस टू हिम. And then walked quite well across the floor and down the step into the darkness of the garden. Once, twice, Sadao saw his light flash to find his way. वो वहाँ से चला गया. एक बार, दो बार सदाओ ने देखा कि उसने अपना रास्ता ढूंढने के लिए फ्लैश जलाया था, but that would not be suspected.
लेकिन वो जानता था कि इस पर कोई डाउट नहीं करेगा क्योंकि ये रास्ता ढूंढने के लिए कोई भी चला सकता है। ही वेटेड अंटिल फ्रॉम द शोर देर वॉज वन मोर फ्लैश फ्लैश और तब तक उसने इंतज़ार किया जब तक कि एक और फ्लैश उसकी तरफ आया तट से। देन ही क्लोज द पार्टीशन और तब उसने पार्टीशन को क्लोज कर दिया। दैट नाइट बी स्लिप स्लेप्ट उस रात वो पूरी अच्छे ढंग से सोना जाता था। यू से द मैन एस्केप्ड जनरल आस्क्ड फ्रेंडली और उसके बाद में जनरल के साथ में उसकी अगली मीटिंग हुई तो जनरल ने उससे फिर पूछा क्या कहा तुमने आदमी बच के भाग गया। ही हैड बीन ऑपरेटेड अपॉन ए वीक बिफोर एन इमरजेंसी ऑपरेशन टू विच सदाओ हैड बीन कॉल्ड इन द नाइट। उसे एक हफ्ते पहले ही उसका ऑपरेशन किया गया था एक इमरजेंसी ऑपरेशन जिसके लिए सदाओ को रात में बुलाया गया था। तो ये बहुत उस समय के बाद की बात है जब उसे एक वीक पहले ऑपरेशन के लिए बुलाया गया था। 12 आवर्स सदाओ हैड नॉट बीन श्योर जनरल वुड लिव। लगभग 12 घंटे तक सदाओ को तो ये लग रहा था जनरल जिंदा ही नहीं रहेगा। ये मतलब उसकी एक और मेडिकल मीटिंग है। द गाल ब्लैडर वॉज मच इन्वॉल्व उसका जो गाल ब्लैडर था उसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी। देन द ओल्ड मैन हैड बिगन टू ब्रीथ डीपली अगेन लेकिन फिर भी उस आदमी की सांस वापस लौट के आ गई जनरल की एंड टू डिमांड फूड और उसने खाना मांगना शुरू कर दिया था। यानी उस अमेरिकन के जाने के बाद में एक रात उसको अचानक से बुलाया गया उसका ऑपरेशन करने के लिए। गाल ब्लैडर की प्रॉब्लम थी उसका भी ऑपरेशन किया गया एंड डॉक्टर सदाओ को यह लगा कि ही वुड नॉट लिव मोर देन 12 आवर्स कि वो 12 घंटे से ज़्यादा जिंदा नहीं रहेगा लेकिन वो बच गया और उसने खाना भी खाया। सदाओ हैड नॉट बीन एबल टू आस्क अबाउट द असेसिंस सदाओ की हिम्मत नहीं हुई कि जनरल से पूछे कि उसने असेसिंस क्यों नहीं भेजे। सो फार एज ही न्यू जहाँ तक उसे मालूम था दे हैड नेवर कम कि वो कभी आए ही नहीं थे। द सर्वेंट हैड रिटर्न सर्वेंट अब लौट कर आ गए। यूमी हैड क्लीन द गेस्ट रूम यूमी ने गेस्ट रूम को साफ कर दिया था थॉरली पूरे कम्प्लीटली एंड हैड बर्न सल्फर इन इट टू गेट द वाइट मैन स्मेल आउट ऑफ इट और इसे अच्छे से सल्फर से यानी डिसइंफेक्टेंट से धोया ताकि वाइट मैन की स्मेल बिल्कुल निकल जाए। तो ये दिस इज़ जस्ट ए जेस्चर ऑफ शोइंग हैट्रेडनेस अपनी नफरत दिखाने का ये तरीका था। नबडी सैड एनी थिंग किसी ने कुछ नहीं कहा ओनली द गार्डनर वॉज क्रॉस बस केवल गार्डनर थोड़ा सा नाराज़ था बिकॉज ही हैड गॉट बिहाइंड विद इस श्री सेंथिममस कहते हैं ओल्ड परसेप्शंस जो पुरानी जो समझ होती है उसको कहते हैं क्रॉस कहते हैं एंग्री क्रॉस मीन्स फुल ऑफ एंगर। बट आफ्टर ए वीक सदाओ फेल्ट द जनरल वॉज वेल इनफ टू बी स्पोकन टू अबाउट द प्रिजनर लेकिन एक वीक के बाद में सदाओ को लगा कि जनरल से अच्छे से बात की जा सकती है। यस एक्सेलेंसी ही स्कैप्ड हाँ एक्सेलेंसी वो बच के निकल गया सदाओ ने कहा। ही कफ्ड सिग्निफाइंग दैट ही हैड नॉट सैड ऑल ही माइट हैव सैड बट वॉज अनविलिंग टू डिस्टर्ब जनरल फर्दर उसने थोड़ा सा खांसने की कोशिश की जो इस बात का सिंबल था कि जो कुछ भी उसने कहा था वो सब सच नहीं था लेकिन जनरल को वो डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहा था। बट द ओल्ड मैन ओपन्ड हिज आई सडनली लेकिन उस बूढ़े आदमी ने जनरल ने अपनी आँखें खोली। दैट प्रिजनर ही सेड विद सम एनर्जी डिड आई नॉट प्रॉमिस यू आई वुड किल हिम फॉर यू वो प्रिजनर मैंने क्या तुमसे वादा नहीं किया था कि मैं तुम्हारे लिए उसको मार डालूंगा। यू डिड एक्सेलेंसी हाँ आपने वादा तो किया है सदाओ ने कहा। वेल वेल द ओल्ड मैन सैड इन ए टोन ऑफ अमेजमेंट सो आई डिड बट यू सी आई वॉज सफरिंग ए गुड डील द ट्रूथ इज़ दैट आई थॉट ऑफ नथिंग बट माई सेल्फ इन शॉर्ट आई फॉरगॉट माई प्रॉमिस टू यू हाँ मैंने तुमसे वादा किया था लेकिन एक्चुअल में मैं इतना बीमार था कि मैंने अब सिर्फ अपने बारे में ही सोच रहा था और पूरी तरह से अपना प्रॉमिस भूल गया। अब ये यहाँ पर जनरल कह तो रहा है लेकिन वी नीड टू अंडरस्टैंड हमें समझने की ज़रूरत है कि जनरल इज़ वेरी क्रूअल कि जनरल बहुत क्रूअल है एंड ही इज़ वेल अवेयर ऑफ हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और वह अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बहुत अच्छे से समझता है एंड ही इज़ आल्सो अवेयर ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एन अमेरिकन इन हिज विसिनिटी और उसे अच्छे से पता है कि एक अमेरिकन उसकी विसिनिटी में है उसके एरिया में है। तो इट्स वेरी व्हाट टू से नॉट एक्सेप्टेबल कि वो ऐसा भूल सकता है। वी कैनॉट डाइजेस्ट दैट हम ऐसा डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं कि वो भूल गया। इनफैक्ट इट सीम्स टू मी मुझे ऐसा लगता है कि ही हैड नॉट फॉरगॉटन वो भूला नहीं था बट द काइंडनेस शोन बाय डॉक्टर सदाओ हैड इन्फेक्टेड हिम एंड ही हैड आल्सो सेड दैट ही आल्सो हैड टेकन अ डिग्री तो सडन काइंड ऑफ ह्यूमन फीलिंग वॉज देयर इन हिम आल्सो उसमें भी कुछ ह्यूमन फीलिंग थी।
तो वी आर नॉट श्योर ऑफ दैट कि ऐसा ही हुआ होगा. अब जो इसका अपोजिट आंसर लिखेंगे वो ये लिखेंगे कि डेफिनेटली ही हैड फॉरगॉटन, कि वास्तव में वो भूल गया था. ये तो उसकी किस्मत अच्छी थी उस अमेरिकन की, वो भूल गया क्योंकि वो बहुत क्रूअल था. वो किसी को अपनी वाइफ को तो नहीं छोड़ता था, तो हाउ कैन ही लीव दैट अमेरिकन, तो वो कैसे उस अमेरिकन को छोड़ सकता था, ही वुड हैव फॉरगॉटन. तो ये दो अलग अलग लॉजिक्स हैं, लेकिन इट फील्स टू मी, मुझे ऐसा लगता है कि जो सेकंड लॉजिक है, जो फर्स्ट लॉजिक काइंडनेस वाला, काइंड इन्फेक्शन ऑफ काइंडनेस, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा वजन है. इट वॉज सर्टनली वेरी केयरलेस ऑफ मी, ये मेरी बहुत लापरवाही रही जनरल ने कहा, बट यू अंडरस्टैंड इट वॉज नॉट लैक ऑफ पेट्रियोटिज्म और डेरिलेक्शन ऑफ ड्यूटी. लेकिन तुम समझते हो कि ये इसमें मेरी इस भावना में कोई देशभक्ति की कमी नहीं थी, या डेरिलेक्शन का मतलब नेग्लिजेंस ऑफ ड्यूटी नहीं थी. ही लुक्ड एंशियसली एट हिज डॉक्टर, उसने उस डॉक्टर की तरफ देखा. इफ़ द मैटर शुड कम आउट यू वुड अंडरस्टैंड दैट, अगर कभी मैटर बाहर निकल कर भी आया तो तुम समझ रहे हो ना तुम्हें क्या करना है, तुम्हें समझना चाहिए. सर्टनली योर एक्सेलेंसी, सदाओ ने कहा. ही सडनली कॉम्प्रीहेंडेड दैट जनरल वॉज इन द पाम ऑफ हिज हैंड एंड दैट एज ए कॉन्सिक्वेंस ही हिमसेल्फ वॉज परफेक्टली सेफ. आई कैन स्वेयर टू योर लॉयल्टी एक्सेलेंसी, ही सेड टू जनरल, एंड टू योर जील अगेंस्ट द एनिमी. उसने उस मैटर को पूरी तरह समझ लिया, और उसने जब ये महसूस किया कि जनरल से वो सारी बात कर सकता था, तब उसने कहा कि मैं एक्सेलेंसी आपके लॉयल्टी की कसम खाकर कहता हूँ, एंड टू योर जील अगेंस्ट द एनिमी, और आपकी एनिमी के प्रति जो जील है उसकी कसम खा के कहता हूँ कि आई विल डू वॉट यू वॉन्ट. यू आर ए गुड मैन, द जनरल मर्मर्ड एंड क्लोज हिज आइज. यू विल बी रिवार्डेड, तुम एक अच्छे आदमी हो, तुम्हें इसका इनाम मिलेगा. बट सदाओ सर्चिंग द स्पॉट ऑफ ब्लैक इन द ट्वाइलाइटेड सी दैट नाइट हैड हिज रिवार्ड, देर वॉज नो प्रिक ऑफ लाइट इन द डस्क. लेकिन सदाओ उस रात जो कि सूर्यास्त होने का इंतजार कर रहा था, उसको उसका इनाम मिल गया, क्योंकि डस्क के समय पर कोई भी लाइट की रोशनी नहीं दिखाई दी. इट मीन्स टू से नो वन वॉज ऑन द आइलैंड, उस आइलैंड पे कोई भी नहीं था. वो वहाँ पर एक वीक रहा, और एक वीक रहने के बाद में उसे वहाँ से जाने के लिए बोट मिल गई. हिज प्रिजनर वॉज गॉन सेफ डाउटलेस, उसका प्रिजनर चला गया था बिल्कुल साफ सुरक्षित. फॉर ही हैड वांटेड हिम टू वेट ओनली फॉर ए कोरियन फिशिंग बोट, क्योंकि उसने चाहा था कि वो केवल वहाँ पर कोरियन फिशिंग बोट का इंतजार करे, बस उतना ही रुके. ही स्टूड फॉर ए मोमेंट ऑन द वरांडा गेजिंग आउट टू द सी फ्रॉम व्हेंस द यंग मैन हैड कम दैट अदर नाइट. वो वरांडा में उस रात वहाँ खड़ा रहा, देखता रहा समुद्र की तरफ जहाँ से वो आदमी आया था. एंड इन टू हिज माइंड ऑल दो विदाउट रीजन देयर केम अदर वाइट फेसेज ही हैड नोन, और फिर उसके दिमाग में दूसरे वाइट फेसेज, दूसरे अमेरिकन्स के नाम याद आए जो जिनको वो जानता था. द प्रोफेसर एट हुज हाउस ही हैड मेट हाना, वो प्रोफेसर जिसके घर पर वो हाना से मिला था, डल मैन, बहुत कमज़ोर सा आदमी. एंड हिज वाइफ हैड बीन ए सिली टॉकेटिव वुमन, और उसकी जो पत्नी थी बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ टाइप की थी, बातें ज़्यादा करती थी. इन स्पाइट ऑफ हर विश टू बी काइंड ही रिमेंबर्ड हिज ओल्ड टीचर ऑफ एनाटॉमी, उसे अपने एनाटॉमी के पुराने प्रोफेसर की याद आई, हु हैड बीन सो इंसिस्टेंट ऑन मर्सी विद द नाइफ. एंड देन ही रिमेंबर द फेस ऑफ हिज फैट एंड स्लैटर्नली लैंड लेडी, तब उसे अपनी लैंड लेडी और मोटी जो थी, स्लैटर्नली का मतलब थोड़ी सी हार्श लैंड लेडी की भी याद आई. ही हैड ग्रेट डिफिकल्टी इन फाइंडिंग ए प्लेस टू लिव इन अमेरिका बिकॉज ही वॉज ए जापानीज, उसे अमेरिका में घर ढूंढने में बहुत परेशानी हुई क्योंकि वो जापानीज था. उनसे उन सब लोगों की याद आई जिन लोगों ने उसकी हेल्प की थी. द अमेरिकन्स वर फुल ऑफ प्रेजुडाइज, अमेरिकन लोग भी पूर्वाग्रहों से ग्रसित थे जापानीज के प्रति. एंड इट हैड बीन बिटर टू लिव इन इट नोइंग हिमसेल्फ दे आर सुपीरियर, और उनके बीच में रहना बहुत मुश्किल था. हाउ ही हैड डिस्पाइज द इग्नोरेंट एंड डर्टी ओल्ड वुमेन हु हैड एट लास्ट कंसेंटेड टू हाउस हिम इन हर मिजरेबल होम, उसे कितनी नफरत थी. डिस्पाइज का मतलब होता है टू हैव ए हैट्रेड फीलिंग, उसे कितनी नफरत थी उस इग्नोरेंट और डर्टी ओल्ड वुमन से जिसने उसे घर में रहने की, उस खराब से घर में रहने की परमिशन दी थी. ही हैड वंस ट्राइड टू बी ग्रेटफुल टू हर बिकॉज शी हैड इन हिज लास्ट ईयर नर्स्ड हिम थ्रू इन्फ्लुएंजा, लेकिन फिर भी वो अच्छी थी. उसने उसके प्रति थैंकफुलनेस भी एक्सप्रेस किया था क्योंकि उसने उसकी देखभाल की थी जब उसे इन्फ्लुएंजा हुआ था. इन्फ्लुएंजा मतलब फ्लू हुआ था. तो मिक्स रिएक्शंस उसके दिमाग में आ रहे हैं. एक प्रकार की उसके दिमाग में अमेरिकन्स की जो जनरल ओपिनियन है जापानीज़ के बारे में कि वो उससे नफरत करते हैं, लेकिन उसके बीच में भी कुछ ऐसे लोग थे जो उनकी हेल्प किया करते थे, उसकी उन्हें याद आ रही थी. बट इट वॉज़ डिफ़िकल्ट फॉर शी वॉज नो लेस रिपल्सिव टू हिम इन हर काइंडनेस, लेकिन उसकी काइंडनेस में भी कहीं नफरत छिपी हुई थी. रिपल्सिव थी, हैट्रेड फीलिंग तो थी उसके प्रति. एज ए ह्यूमन बींग उसने उसके प्रति
काइंडनेस दिखाई लेकिन फिर भी वो उसे नफरत करती थी. नाउ ही रिमेंबर द यूथफुल हैगर्ड फेस ऑफ हिज प्रिजनर, वाइट एंड रिपल्सिव. स्ट्रेंज ही थॉट, आई वंडर व्हाई कुड आई नॉट किल हिम. मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि मैं उसे मार क्यों नहीं सका. तो इट वॉज बिकॉज ऑफ हिज डॉक्टर प्रोफेशन. एक तो ये उसकी डॉक्टर की प्रोफेशन थी और दूसरा ह्यूमैनिटी जो उसकी थी, उस ह्यूमैनिटी के कारण वो ये सब नहीं कर पाया. इंसानियत, मानवता के कारण ही वॉज नॉट एबल टू किल हिम. वो उसे नहीं मार पाया. अब ये लास्ट लाइन से भी क्वेश्चन बनता है, आई वंडर वाई आई कुड नॉट किल हिम. दिस वॉज ए थॉट विच डॉक्टर सदाओ हैड एट द एंड ऑफ द लेसन. वाई डू यू थिंक ही कुड नॉट किल हिम. तो आपको ये लिखना, क्यों नहीं उसे मार पाया. इट वॉज बिकॉज ऑफ ऑल बिकॉज ऑफ ह्यूमैनिटी. सो दैट इज द एंड ऑफ दिस लेसन. इफ एनी डिफिकल्टी यू फेस इन अंडरस्टैंडिंग एनीथिंग, यू जस्ट ड्रॉप योर क्वेरीज इन द कॉमेंट बॉक्स. आई डेफिनेटली विल बी रिस्पॉन्डिंग फॉर दैट. थैंक यू.